kuntroo ना। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, जय जगन्नाथ। हम लोग अभी निकल रहे हैं देवगढ़ की लाइन में। वहाँ पे एक बड़ा अच्छा वाटरफॉल है। मुझको तो मालूम नहीं, उस बंदे को मालूम है जो R15 राइड कर रहा है। यहाँ पे तेल पकाने के लिए रहे थे, बट फोन पे नहीं हो रहा है, उसका गाड़ी में तेल नहीं है। अभी खमार के पास हम हैं, मतलब खमार पहुँच गए हम। खमार का टोल गेट आ गया अभी। हमारा तो छोटा गाड़ी है। गेट नहीं खुला है अभी तक। बस पीछे रिपुन डांस कर रहा था। यार रॉन्ग साइड में लोग क्यों आ रहे हैं? क्यों बुला रहा है अभी? कौन भाई? कौन है? पालो ना बा। हाँ चलो। वो बोल रहा है कि पालौड़ा एकदम से जाएंगे, खमार में नहीं स्टे करेंगे, मतलब नहीं रुकेंगे। पालौड़ा में देखेंगे वो टिफिन विफिन करेंगे, नहीं तो सुबह से कुछ हम लोग नहीं खाए हैं। ये खमार का एकदम से प्रॉपर चौक है। वो लेफ्ट साइड में रेंगाली डैम का रास्ता है। राइट साइड में हाँ पेट्रोल पंप है, उसका गाड़ी में पेट्रोल भरेंगे। हमारा तो गाड़ी पेट्रोल फुल है एकदम से। एक हमारा का लास्ट पेट्रोल पंप है, अभी तेल भराएंगे वो दोनों। कितने का तेल भराओगे? अच्छा, अल्टीमेट है। क्या मोबाइल चाहिए आपको? मोबाइल चाहिए, ले लो। मेरा मोबाइल थोड़ा अच्छा है उनसे, तो वो वीडियो करने के लिए मांग रहा है। वीडियो करेगा अभी। क्रॉस
करो रील्स करो रील्स करियो बा रील्स करियो बा करो ये छोटा सा टर्निंग है यहाँ पे शायद तो 2-3 टर्निंग है गाड़ी तो नीचे लगा दिया था उसका फुटरेस्ट का फिटनेस हुआ यार देख के मतलब कॉन्फिडेंट है तो टर्निंग में कटरिंग करना चाहिए नहीं तो भी नहीं था रनिंग में स्पीड थे हम भी क्यों छोड़ेंगे मतलब छोड़ेंगे हम भी भगाएंगे जिते कर्नरिंग गोटे आते आम दी जन गोटे भिडियो कर जिते कर्नरिंग आमर गोटे भिडियो पूरा सुआ माइला पूरा ही इधर यार उसको समझा रहा हूँ कि मोबाइल आराम से सीधा रखो साइड में से अच्छा वीडियो आएगा वो क्या करा उसको बता था गाना जंगल है बहुत अच्छा लग रहा है शुक्र एकदम
लोग टिफिन करने के लिए देवगढ़ जा रहे हैं। सुबह से कुछ नहीं खाए हम लोग, एकदम से पेट काँव काँव कर रहा है। चलो कुछ खा लेते हैं, उसके बाद जो होगा देखा जाएगा। वहाँ पे मतलब देवगढ़ से और 20 या 15 किलोमीटर रह गया शायद। ये रहा देवगढ़ का रोड। ପଚାରି ଆଇଲେ ଗୋଟେ କାମ କରିବ, ନହେଲେ ଖାଇଦେବ ଏଇଟା। ହଁ ନା ନାଇଁ କହିଲେ ଯଦି ନ ହବ ତମେ ଖାଇଦେବ, ବୁଝିଲ। ଆଉ କ'ଣ ଖାଲି ଇଟିଲି? ନା ନାଇଁ ତା ସାଙ୍ଗରେ ତରକାରୀରେ ପୁଣି ପଡ଼ୁଥିବ ନା। ହଉ ଯିବା ନହେଲେ ଆଗରେ ବୋ ଗାଡ଼ିଟା ଏଇଠି ବୁଲେଇ ପାରିବ ହେଲେ କି? भाई खाने के लिए ढूंढ रहे, कुछ खाने को नहीं मिल रहा है। मतलब पचारो देव को निस्सा एरा किछि ना ना मसा प्याज रसुण पड़ी कि पड़ी ଏଇଟା ଅଛି।